सभी को मेरा नमस्कार। मैं ममता वर्मा नाम लिखती हूँ। मैं दरबार मुखली से बिलोंग करती हूँ। मुझे एलर्जी का शिकायत था और अस्थमा भी था। अचानक से अस्थमा आ जाता, एकदम अटैक। मैं ना इतना खांसती थी कि मैं सांस ले नहीं पाती थी। मैं बाहर भी नहीं जा सकती। एक दिन कहीं जाती थी, फिर इतना खांसती थी, एकदम सांस नहीं ले पाती थी। तो यही मेरे ब्रेन डॉग से भी है, ब्रेन में भी तकलीफ था, तो उसको मैं अभी ये यूज़ कर रही हूँ। इसी में से पंच तुलसी, ब्रेन डॉग, एलर्जी डॉग और गानो डॉग। अभी मैं 3 महीने से ली हूँ। अभी एकदम 100% ठीक हूँ सर। एकदम ज़बरदस्त प्रोडक्ट है। जो भी तकलीफ भाई हुए तो साहब, इसी में से ये झूठ नहीं है, ये वो नहीं है बॉलीवुड सेलिब्रिटी। ये हमारे एडोलूपियल सेलिब्रिटी है, छत्तीसगढ़ के सेलिब्रिटी है। ये झूठ नहीं बोलते, वो पैसा लेके झूठ बोलते हैं। ये वही बोलेंगे जो सच होगा। खुश हो एकदम आप? सर। और सर, एक तो अस्थमा हो गया, मेरा एलर्जी भी था सर, बहुत छींकती थी मैं। एक पंच तुलसी में छोटा पैकेट बड़ा धमाका बोलते हैं ना, वैसी ही पंच तुलसी है जो मुझे आधे 15 मिनट में ना इतना रिजल्ट दिखाया। तो मैं सोची 15 मिनट में रिजल्ट दिखाया तो मुझे 3 महीना कोर्स करूंगी तो कैसे पूरा रिजल्ट में ठीक नहीं होगा। थैंक यू, गॉड ब्लेस यू मैडम, गॉड ब्लेस यू।